बज्जा मॉडल आया बज्जा। कहाँ से आ गया जी? हम लोग तो फिलहाल जैसा कि आपको हमने बताया था कि हमारा यॉट का बुकिंग है और फिलहाल हमने यॉट बुक करा है और इस खूबसूरत से इंडियन ओशन में हम एक घूमने वाले हैं, राउंड मारने वाले। आपको मैं दिखाता हूँ यॉट हमारा। वरुण ब्रो, so this is our private yacht. How you I am feeling? so much excited. Let's find out what we get. फिलहाल अभी हम अपने यॉट के पास पहुंच गए हैं और अभी यॉट में एंटर करने वाले हैं एंड एंटर करने के साथ साथ फिर हमें यहाँ पे कॉम्प्लीमेंट्री ड्रिंक एंड स्नैक्स भी मिलने वाली है। तो अगला हमारा 2-3 घंटा काफ़ी शानदार होने वाला है और एक तगड़ी सरप्राइज भी हमने बना रखी है। तो काफ़ी एक्साइटेड है हम और अभी चलते हैं अपने yacht की तरफ। मस्ती की एकदम। दीपक मैं अंदर जा रहा हूँ, आ जा। तो फिलहाल हमें वेलकम ड्रिंक मिल चुका है यहाँ पे और साथ ही साथ हमें फ़िलहाल के लिए पानी भी इन्होंने दिया है और स्नैक्स अंदर पड़ी है। और फिलहाल हमें कुछ बताएंगे बताइए आप इस यॉट के बारे में। कैन प्लीज What's your name first? वेलकम। Okay, start. We can have a start. So let's start this. अबे इसको लेना बे. Let's start this sailing को, okay? So it's a Sri-Lanka we are here at और अभी स्टार्ट करने वाले अपने हम यॉट की इस खूबसूरत से जर्नी को। काफ़ी टाइम से हमारा इंतज़ार था, हमने दुबई में इसे नहीं करा था। दुबई में भी हमारा काफ़ी वेट था, हमने करने की कोशिश करी दुबई में बट हम नहीं कर पाए थे और अभी हम श्रीलंका में मौका मिला जरूर करेंगे। थोड़ा एक्सपेंसिव पड़ा, मैं बताऊंगा हमें कितने चार्जेस पड़े, बट फिलहाल के लिए थोड़ा मैं ड्रिंक एंजॉय करता हूँ और इस जर्नी को स्टार्ट करके फिर आपसे मिलते हैं। और ये देखिए हमारी बोट निकल पड़ी है। बोट का है ना, इसकी बेइज्जती होगी। दिस इज अ यार्ड। They are the नेटवर्क इन आवर मोबाइल। इंडिया के कौन से गिव योर मोबाइल। इंडिया का हम लोग बहुत बिग रिजल्ट्स आए हैं। इसका नाम है, उसको रिवील नहीं करना है, अगले वीडियो में रिवील करेंगे। और अभी तो हमारी जर्नी जैसे स्टार्ट हुई है बट बहुत अच्छा फील हो रहा है। आप देख सकते हैं बंदों का मूड देख सकते हैं, सब पूरे चिल मोड में है और थोड़ी धूप ज़्यादा है फिलहाल। हम थोड़ा मौसम डाउन होने का, थोड़ा धूप डाउन होने का वेट करेंगे और फिलहाल हम पूरे स्काई स्क्रैपर्स की साइड जाएंगे, पूरा तगड़ा व्यू कवर करेंगे। और हमने अपने साथ शैम्पेन भी ला रखा है और उसे पूरा स्प्रे करेंगे पूरे शॉट पे, एक अच्छा व्यूज़ भी कैप्चर करेंगे एंड देन काफ़ी एक्साइटेड है इसके लिए। तो देखते हैं क्या क्या व्यूज़ हमें यहाँ कैसे मिलते हैं। आदित्य राज कुछ कहना चाह रहे हैं, आइए। क्या कहें, सब दिन मिल रहा है कुछ कहने का। लक्की ने तो हमें बहुत एंजॉय करवाया है। अब बाहर हम घूमने आए तो एंजॉय ही करने आए। और बताइए आदित्य कश्यप, आपको कैसा लग रहा है? आदि लेट्स कट टू कट क्या रहा कौन से कनेक्ट हुआ है वाला? कट टू कट में मेरा कट हो गया। यू आर नूबड़ा। देखिए, एक चश्मा का हमने अपहरण कर दिया है। ब्रो, रात की चढ़ी नहीं और सुबह की चढ़ी नहीं रही। चल कैसा चिपकाएगा? अबे खराब। उसके लिए हम लेके आए हैं नहीं अच्छा लगेगा। नींबू और नींबू पानी। हमारा बॉक्स कनेक्ट हो चुका है और मैं अभी गाना प्ले करने वाला हूँ और पूरा पार्टी करेंगे, एंजॉय करेंगे। वीडियोस भी हमारे बनानी है तो वीडियोस भी हम बनाएंगे और हम स्टार्ट करते हैं अपने पहले गाने के साथ। कहाँ से आया, किसका है ये, काली पीली किसी के पास पड़ता है, गोलियां करता है। इतना ज्यादा जमाना सारा ये इज्जत तेरी करता है। वो पैसा है तो पैसा है तो बड़ी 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 गाड़ियाँ भी सारे मांग खाते, पैसा है तो गाइस आप देख सकते हैं कि अभी हम फिलहाल जा रहे हैं सी की ओर बीच में और पीछे हमारे आप देखेंगे सांग्रीला होटल है एंड देन उसके बगल में आईटीसी है जहां अभी हम फिलहाल रह रहे हैं। मेरे को ना सेम एग्जैक्ट फीलिंग आ रही है जब हम दुबई गए हुए थे।
याद है तुझे दीपक जब हम दुबई गए हुए थे, और दुबई पे जब हम होटल में थे, हम लोग पार्टी कर रहे थे। हाँ, क्रूज़ करने को हम गए हुए थे, और अगेन जब हम क्रूज़ पे पहुंचे और उसके बाद हम डिनर कर रहे थे, और बैक साइड पे पूरी की पूरी मरीना हमें दिख रही थी। बहुत शानदार हमारा भाई वो व्यू था, और अगेन मौसम बहुत खूबसूरत हो चुका है। और आप दीपक पूरे व्यू को दिखाओ ना यार एक बारी। ये पूरा समंदर ही समंदर, उधर खुला समंदर, हम पूरा घूमेंगे। ये देखिए हम खड़े हैं ना, ये देखिए एकदम, ये भाई एक मच्छरदानी का जैसा जाल समझो, नीचे पूरा पानी, गहरा समंदर, ऊपर में हम खड़े हैं भाई। बदले देख रुपया बन जा 2-4 का सैया, जो दिखता है वो बिकता, लोगों के बदल जाते तेवर, खामखाई करेंगे लगते फेवर, इतना सारा क्या इशारा करूं कहाँ स्पेंड, करोड़ों पे करोड़ होते नहीं एंड। सीन ऐसा है कि ये यॉट में हमने जो प्राइवेट यॉट बुक करा है, इसके अगर मैं आपको अंदर के इंटीरियर्स दिखाऊँ, अभी तक तो सिर्फ बाहर के हम देख रहे थे, तो आप देखेंगे कि यहाँ पे एक ये मिनी किचन है, और इस मिनी किचन में यहाँ पे इन्होंने कुछ हमारे लिए कॉम्प्लीमेंट्री स्नैक्स अरेंज कर रखा है। आप देख सकते हैं काफ़ी खूबसूरत एंड डिलीशियस हमें दिख रहा है, और अभी हम इसे खाएंगे। और ये अभी हमने जो शैम्पेन स्प्रे करा था, साथ में कॉम्प्लीमेंट्री ड्रिंक इन्होंने दिया है। यहाँ पे स्टोव भी है, और सिंक से कुछ अगर बर्तन वॉश करने हो, ड्रिंक्स है इधर, और फिर यहाँ पे बैठ के लोग हंसी मजाक कर सकते हैं, कुछ खा भी सकते हैं। और अगर मैं नीचे अब जाने की बात करूँ तो देखेंगे यहाँ पे नीचे क्या है। तो इधर दो सेक्शंस है। अगर मैं राइट की बात करूँ तो ये राइट में एक स्टोरेज है, और हमारे लेफ़्ट साइड में हमें एक यहाँ पे रेस्टरूम मिला हुआ है, और साथ ही साथ एक वॉशरूम भी है यहाँ पे, आप देख सकते हैं। आप छोटा है थोड़ा फ्लाइट के जैसा, और एक ये रेस्टरूम है जहाँ पे लोग बैठ करके रिलैक्स कर सकते हैं। छोटा सा पंखा भी लगा हुआ है, और इधर भी एक छोटा सा एरिया है जहाँ एक और बंदा सो सकता है, आदित्य के जैसा। और यहाँ स्टेयर्स है चढ़ने के लिए, तो 2 लोग आसानी से आ सकती है। और एक यहाँ से छोटा सा काफ़ी खूबसूरत सा व्यू भी ऊपर आ सकता है जब अगर इसे ओपन करेंगे, जैसा कि हमारे कार्स में होता है सनरूफ और मूनरूफ। और मैं वापस से आता हूँ ऊपर, एंड हमने ट्रॉली काफ़ी एंजॉय कर रहे हैं हम अपने फ़िलहाल के इस यॉट के कुछ छोटे से लम्हे को। आप देख सकते हैं कितना खूबसूरत सा व्यू है यहाँ पे मेरे सामने। अच्छा है, लेकिन यहाँ रात में सोए नहीं ना, तो थोड़ा सा तबीयत खराब जैसा भी लग रहा पानी के वो वजह से। रघु भैया का हालत दिखाओ थोड़ा, कितना खराब हो गया। क्यों नहीं सोए तुम? रोहन बाबू हमको इतना पार्टी वार्टी के चक्कर में घुसा दिया, हम सो ही नहीं पा रहे हैं। अब मेरा कल एग्ज़ाम है 18 को MBA का, बोलिए पढ़ेंगे अब फ्लाइट में। MBA का एग्ज़ाम कल है और रांची में है। रांची में है, और अभी हम तुम श्रीलंका में है। हो। यस। आर यू सीरियस? फाइनल सेमेस्टर है? यस। शाबाश, बहुत बढ़िया। ब्रांड मैनेजमेंट। अरे वाह, क्या मॉडल है भाई। अरे मेरा इज्जत लूटा जा रहा है। एक मिनट, क्या है? क्या प्योर गोल्ड, प्योर 22 गोल्ड? कैरेट। अरे 22 कैरेट प्योर गोल्ड। इसको आप पहचानते हैं? न्यू मॉडल आया है मार्केट में। मार्केट में न्यू मॉडल आया है? हाँ, बज्जा मॉडल आया है, बज्जा। कहाँ से आ गया जी? हम लोग आए हैं बाहर देश से। कौन जगह पड़ता है गाँव? गांव हम लोग का है कुरमांडू। ये कहाँ पड़ता है जी? कुरमांडू बकांडू के बगल में। फिर भी वाकांडा में इसका ये ए बाबू, कुछ गलत बता रहा रात है। का सपना तुम पूरा नहीं कर रहे हो मेरा। ए राजा, अरे जा मैं सब क्या अभद्र भाषा का इस्तेमाल कर रहे हो भाई? बुरुंग बोला है मैंने, अभद्र नहीं बोला। बुरुंग बोला। आए बुरुंग आए बैगन। बैगन। ये सैया में करेजा राजा। मतलब मुझे ये बात आज पता चली है कि कोई भी शिप हो, बोट हो और यॉट हो,
ऐसा है ना कि बिना इंजन के वेव चलते हैं, इतना तगड़ा हवा चल रहा है समुद्र में। यहाँ वेव बहुत अच्छी है और ये जो अपना फ्लैग है इतना तेज हिल रहा है और इस कारण से इतनी ज़्यादा स्पीड में हमारी ये यॉट मूव कर रही है। आई मीन पूरा ये काफ़ी स्लोपी है और बहुत तगड़ा फील हो रहा है। मैं थोड़ा दूर जाता हूँ ताकि आपको एक वाइडर एंगल दिखे इस यॉट का, कितना खूबसूरत हमारा ये यॉट है जो हमने प्राइवेट यॉट बुक करा है। हमको तो डर लग रहा है भाई, पीछे में गिर ना जाए जैसा लग रहा है। थोड़ा आगे एक्चुअली ये बहुत ज़्यादा विंड से ये बम्प कर रहा है। एंड यहाँ पे ये देखिए जाली लगा हुआ है, यहाँ पे हम सो भी सकते हैं। कैसे ऐसे? भरोसे में सोना होगा क्योंकि नीचे पूरा पानी है। मैं भी सो जाता हूँ इधर भाई, ये भरोसे में ही सो रहे हम, फट न जाए। ये देखो नीचे पूरा पानी है, देखो ये देखो पूरा पानी है, ये देखो पूरा पानी है। और दिस इज सीनिक व्यू। ये देखिए कोलंबो सिटी। ये देखिए हम इधर पढ़ रहे हैं, ये समंदर की लहरें। भाई इधर आज छाया में बहुत मजा आ रहा है यहाँ रोड निकला बहुत मजा आ रहा है। छाँव हो या धूप हो, मुझे तो भाई पूरे के पूरे यॉट में ही मजा आ रहा है। भाई इधर आना, इधर आना, यहाँ आना, यहाँ। ओह काफ़ी मज़ेदार भाई, डैम्पोंग मज़ेदार ब्रो। यार लिविंग द ड्रीम, लिविंग द ड्रीम ब्रो, लिविंग द ड्रीम। तो अभी हम लोग शैम्पेन स्प्रे करने वाले हैं और उसके लिए दीपक अभी शैम्पेन के एक बॉटल को ओपन कर रहा है। एंड वीरेंद्र भैया के पास भी एक शैम्पेन का बॉटल है, आप भी ओपन करके दिखा दीजिए। एंड स्प्रे नहीं करना है अभी, स्प्रे के लिए इसको खोलेंगे कैसा? ये तो पूरा सील भयंकर है भाई। ओ भाई साहब अभी मत कर दीपक, मत कर लो। इधर कुछ खुल जाए तो उधर ही ट्राई करते हैं, आ जाओ। नहीं खुलेगा ये ऐसे, बिना हिलाए नहीं खुलेगा। कैसा लग रहा है आपको? थोड़ा बहुत तगड़ा मजा आ गया स्प्रे करके भाई। शैम्पेन पहली बार स्प्रे करा मैंने। अभी जब हम बीच समुद्र में गए थे जहाँ लहरें तेज थी, वहाँ आपको कैसा लग रहा है? उस टाइम बहुत तगड़ा फील हो रहा था। अभी फिलहाल मैं वैसे तो ये ड्रिंक करता नहीं हूँ, मैंने बस स्प्रे करने के लिए ले रखा था। हमारे गाने का पार्ट था। हाँ क्या बोला फिर? आपके साथ जितने मेंबर है सबकी हालत ठीक है? सब ठीक है? सभी ठीक है। फिलहाल एक दो की तबीयत ठीक नहीं चल रही है। आप ये व्यू देखिए सर, ये व्यू देखिए आप। कैसा दीपक मजा है जंप में? दीपक बोल दिस वे। पानी ठंडा है लेकिन नमकीन है। नमकीन है? अरे समुद्री पानी है ना यार, तो ऑफकोर्स नमकीन है। बहुत नमकीन टेस्ट कर रहे हो, क्या बात है इससे? नमकीन रात में भी नमकीन। मैं इधर समंदर में क्या होता है अगर आप ट्रैवल कर रहे हैं टैटू बनवाया तो उससे क्या होता है ना, मतलब थोड़ा सा तबीयत ख़राब हो सकता है क्योंकि ये नमक, नमकीन हवा, नमकीन पानी है सब, इसके वजह से तो अच्छा नहीं लग रहा था। और रघु भैया को तो उल्टी भी होने लगी, तो इसकी वजह से हमने सोचा कि नहा ले, तो हम कूद गए। और काफ़ी अच्छा ठंडा पानी है, लेकिन हम लोगों को शावर लेना होगा, उधर हम शावर लेंगे। इन्होंने तो शैम्पेन उड़ाया पूरा, बॉडी वॉडी में शैम्पेन वैम्पेन छिट दिया। बॉडी में? बॉडी मतलब बॉडी में और हाथ, उंगलियां, बाल, कपड़े
पूरे यॉट को भी शैंपेन से नहला दिया है। अरे नल कहाँ गया भाई? वहीं पे है। टोटल कितने शैंपेन उड़ाए होटल के? टोटल 8 शैंपेन्स उड़ाए गए हैं और इसका दाम तो रोहनी बता सकता है, शायद 10-12 हज़ार के उड़ा दिए होंगे। तो गाइस आज हमारा ये यॉट का छोटा सा टूर खत्म होता है। काफ़ी 2-2.5 घंटे में हमने बहुत इंजॉय करा, शैंपेन्स उड़ाए, खूबसूरत सा मरीना व्यू देखा, काफ़ी खूबसूरत बीचेस देखे, स्विमिंग करा, सॉल्टी वाटर के साथ साथ फ्रेश वाटर के एंजॉय करा। काफ़ी खूबसूरत सा हमने हमारे लिए स्नैक्स अवेलेबल था और ये शैंपेन थी जो पीते उन्होंने पिया, और काफ़ी अच्छे ड्रिंक्स भी हमें यहाँ मिले थे। वरुण कुमार को मिल रहा है कुत्ता का फंदा, कुत्ता का फंदा। कुछ कारनामा करते रहोगा। चलो पहुँचलो सर। तो काफ़ी मज़ा आया हमें, और ये यॉट की जो राइड होती है ना काफ़ी अच्छी होती है। और एक बार गाइस सभी एक बार हाई चीयर के साथ बताना कि कैसा रहा है यॉट का ये जो 2 पैसा है तो बड़ी बड़ी बातें, पैसा है तो लंबी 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 रातें, पैसा है तो 5 स्टार सारी मुलाकातें, पैसा है तो गालियाँ भी सारे मांग खाते, पैसा है तो